जैसे कि आप देख रहे हो आपके सामने कुछ कनेक्टर पड़े हुए हैं। ठीक है, उसमें कंपनी भी है और दूसरा भी एक है। ये RJ6 केबल है। कनेक्टर की साइज देख के बाद में आपको इस तरह से छीलना है गोल राउंड में, और बीच का तार नहीं कटना चाहिए। निकालने के बाद आपको ये ध्यान में रखना चाहिए कि बीच का जो तार होता है पट्टा वाला, वो अर्थिंग नहीं होना चाहिए कॉपर के वायर के साथ। फिर बाद में आपको रिंग चला देनी है, फिर कनेक्टर लेना है और अपने हाथों से उसको प्रेस करके चलाना है। ठीक है, अगर आपका केबल पूरा ना होगा तो इसमें देर लगेगी। केबल आपका बहुत ज़्यादा पुराना होगा तो एक काम कर सकते हो, मेरे पास एक लाइटर पूरा हुआ तो मैं इसको ज़रा सा गर्म कर लेता हूँ। ठीक है, और उसके बाद मैं इसको टाइट करता हूँ तो ये प्रॉपर्ली हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद मैं रिंग चला देता हूँ और इसको भी टाइट कर लेता हूँ। फिर जो बीच में जो वायर ज़्यादा है इसको मैं सीधा करके काट देता हूँ। और आप देख सकते हो बीच में जो अंदर की साइड में जो वाइट कलर का है वो प्रॉपर्ली हमारा लग चुका है। ये दूसरा मेरे पास कनेक्टर पड़ा हुआ है, इसको मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले इसमें वो राउंड है जो आटे के टाइप का आता है, उसको भी मैं लगा देता हूँ। और इसकी साइज देख लीजिए, इसको छीलना है, वो पूरा नहीं छीलना। इसमें जो कॉपर के तार है उसको नीचे के सेट ले लेना है, सभी के सभी। इस तरह से फिर आपको काटना है, जरा से जगह रख देनी है पीछे की साइड में, कुछ इस तरह से निकाल लेना है। ये हो गया, देख सकते हो आप। उसके बाद मेरे को कनेक्टर लेना है जो मेरे पास पुराना है, इसको मैं टाइट कर रहा हूँ केबल के साथ। इतना टाइट करना है तो मैं आगे आपको बताऊंगा। अगर आप चैनल में नए आए हो तो लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आपको मिलती रहे। अंदर का जो वाइट कलर का फॉर्म है वो लाइन में आना चाहिए। ठीक है, इस तरह से। इसमें जो बचा हुआ तार है वो बाद में काट लेना है, क्योंकि सेट टॉप बॉक्स और एलएमबी खराब ना हो। ठीक है दोस्तों, और इसको भी अभी मजबूत करना है। और तो क्या कर सकते हैं हम कि इसमें हम ये ब्लैक कलर का जो टेप आता है या फिर कोई भी टेप हो आपके पास, वो इसमें हम लगा सकते हैं।
लगाने के बाद ये बिल्कुल हिलेगा नहीं है। ये परमानेंट काम हो गया हमारा। ये भी परमानेंट हो गया और ये भी परमानेंट। ये दो ही प्रकार के कनेक्टर आ रहे हैं जो हम नॉर्मली यूज़ करते हैं घर पे, और लोकल टेक्नीशियन यही यूज़ कर रहे हैं अभी। ठीक है, ये दोनों कनेक्टर आपको बता दिया। ये कंपनी के कनेक्टर है, जो कंपनी वाला फिटिंग करने आता है ना, वो इस प्रकार से कनेक्टर देता है। ये RJ6 है और ये RJ59 है। ठीक है, अब मैं आपको दोनों का कनेक्टर फिटिंग करके दिखाता हूँ। ये ऑलरेडी लगा हुआ है मेरे पास एक। अब दूसरी साइड में आपको लगा के दिखाऊंगा, इसलिए मैं वापस आपको मैं छरी से ही करके दिखाऊंगा। ठीक है, कंपनी की टूल की ज़रूरत नहीं है। आपको ज़रा सा छेड़ लेना है बीच में, पूरा नहीं छेड़ना है, ज़रा सा। कॉपर का जो है बचे वो पीछे की तरफ रख दीजिए। इसमें कुछ तार टूट भी जाते हैं। जो कंपनी का जो टूल होता है उसमें फिक्स रहता है बेल्ट। जो हमारी छरी है उससे कुछ तार टूट जाएंगे, कोई बात नहीं, इसमें कोई दिक्कत नहीं। और इसमें भी ज़रा सी जगह रखनी है, मैं आपको दिखाता हूँ अभी। पीछे की तरफ रख देना है, कोई भी तार अर्थिंग नहीं होना चाहिए। ये बीच में जगह मैंने रख दी है। ठीक है, और इस कनेक्टर के अंदर देख लीजिए, क्योंकि मैंने बीच में जो जगह रखी है वो इसके अंदर जाने के लिए रखी है। और यहाँ पे मैं प्रेस करूँगा। ये जो कंपनी के कनेक्टर होते हैं उसमें जी ज़्यादा हमको भर करना पड़ता है, उसके बाद ही वो जाएगी। जब तक कंप्लीट फिटिंग नहीं होगा उसकी तरह से फिटिंग करना ही पड़ेगा हमको। लगाने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। ये हमारा लग चुका है और ज़्यादा वायर जो है मैं इसको काट लेता हूँ। ठीक है, फिर ये इस तरह से दिखेगा। और बीच में देखोगे तो वाइट कलर का जो फॉर्म है वो सेम ही रहना चाहिए, लाइन में ही रहना चाहिए, ना आगे रहना चाहिए ना पीछे रहना चाहिए। ठीक है, ये RJ6 है केबल। मैं अब उसके बारे में बता रहा हूँ। अभी मैंने वायर कटर ले लिया है, वायर कटर से भी मैं आपको दिखा देता हूँ। सेम तरीका उसका है। जो तार होते हैं वो पीछे की तरफ ले लेने हैं। ये जो फॉर्म है उसके ऊपर जो एक परत है उसको आप निकाल सकते हैं या पीछे के साइड में डाल सकते हैं। जरा सी जगह रख के काट देना है। जरा सी जगह रखने के कारण वही है कि इसमें ये आराम से लग जाएगा। इसको प्रॉपर टाइट करना है। कितना रखना है वो आप अंदर की साइड में देख के पता कर सकते हैं। और जो ज़्यादा केबल जो बची हुई है उसको वापस आप काट सकते हैं, कुछ इस तरह से। ये देख लीजिए।